Ni tak pada kau. Tak, kau ni. Ni tak pada. Ya. Ni tak pada. Hai, hai. Nitai pada kamala koti chandra sushitala nitai pada kamala koti chandra sushitala Chandra Sushitala,
Thank you.
Jaya Kunja Vihari, Jaya Radha
Hare Hare
Divine lotus feet of Nichalila Paramahamsa Patita Pavan Srila Gour Govinda Maharaj. Secondly, I also pay my unlimited pranam to the divine lotus feet of Nichalila Paramahamsa Prigacharya Sotrasata Sishimad Bhaktivedanta Narayan Goswami Maharaj and his dear disciple Om Vishnupada Sotrasata Sishimad Bhaktivedanta Ban Maharaj, and also to the divine lotus feet of Om Vishnupada Sutrasata Srisimad Bhaktivedanta Srila Maharaj, who is mercifully present here. To all the gurus in our Rupanuga Guru Varga, to all the Vaishnavas, Vaishnavis, and also to all the respected guests, my utmost pranam. So, today, by causeless mercy, has arrived in the morning after quite a long time. I'm very happy always to see when Maharaj decides to come to Holland, because actually he is also one of the founder of this preaching, what is going on now 6 years. But merciful instruction and desire, somehow or another, he gave me the opportunity to speak message of Mahaprabhu. And by his grace, so many devotees came on this path of Mahaprabhu.
I'm always thankful for this, how Maharaj is always giving us shelter and guiding us to be a part of this wonderful mission. Our life is actually totally wasted when we are not connected with Mahaprabhu. Especially in this age of Kali Yuga, where there is so much distraction, so much enjoyment, so much attraction, where most of the people are totally unaware what is actually the mercy of Mahaprabhu, what he came to give personally. Just a couple of hundred years ago, he was here on this earth, walking, chanting, giving, instructing. And by his grace, so many qualified sadhus came in this Gaudiya mission, this Gaudiya parampara. And one of our Jagat Guru in his mission, Mahaprabhu gave us Bhaktivinoda Thakur, Sachidananda, Saptam Goswami, Bhaktivinoda Thakur. But the contribution of Bhaktivinoda Thakur was Bhakti Siddhanta Saraswati Prabhupada, the true contribution, the true mercy what he gave. Although he gave us so many lectures, instructions, books, but his true mercy was his son. And today we are also celebrating, yesterday we celebrated his appearance day. And Maharaj came today, normally he is resting when he's coming, but he said, yesterday was such an auspicious day, I want to celebrate it in Holland also. Yesterday he celebrated it, now he comes and celebrated with us. So there are so many things to say about Bhaktisiddhanta Saraswati Prabhupada. I will not go deep in his Leela. Maybe Maharaj will speak about that. Because today is also the disappearance day of Patita Pavan Srila Gour Govinda Maharaj yesterday. And I want to speak something about my first guru, who mercifully came in our life in 1994. He came in life, I think, 1994 or 5th. Yes, 1995. He came in our life. And somehow or another, he granted some mercy towards us. Although at that time we were totally not aware what true mercy meant to us. We were not such educated yet on this path. But by Mahaprabhu's arrangement, he came in our house and he gave a wonderful lecture. And from there actually our spirit began, true life began. When a sadhu is coming in our life, when I'm like Srila Gour Govinda Maharaj, Mahabhagavat, then you have to consider that Krishna is coming, that Krishna came in our life. And wonderful, wonderful things happened afterwards. And I was very happy actually to meet Srila Gour Govinda Maharaj. I was totally attracted to him. By his words, by his deeds, by his behavior, by his classes, very strong classes, but also his soft dealings, personal dealings. And I felt like that my father was there, actually. Someone who is truly guiding, can guide me in this life. So I have decided to go there, as you all know. And I stayed there in 1995,
till 1996. I stayed there in his ashram. And today, meditating on this year which I was staying there, and I was looking at all these pictures and also the YouTube films, and so many memories came to me also. Memories what actually I also forgot, but still, by seeing all these devotees surrounded by Srila Gourangida Maharaj, I knew that the same feeling came in my heart, that actually I was totally happy there. Although I have left my family, mother, my brother, my sister, and my brother, I was very attached to my little brother. He was also attached to me. But I decided to leave him. This was very painful actually for me and also for him. But when I stayed there for 1.5 years, I discovered what was the real Shakti of a Mahapurush like Srila Gourangida Maharaj. By his mercy, by his lecture, I totally got this attached feeling in my heart. In the couple of 3 months, I was always crying, missing my family actually. Nobody, I didn't want to show anyone because there were only brahmacharis there. How can I cry about my family? But I was missing Maya's prasad. Because the prasad there was, for me, very tough time actually. Very bitter prasad we are getting. And I was thinking about all these nice dishes my mother lovingly was serving me. But not only that, all the things coming to you, because in the first couple of months I had a very tough time. And I told this to Gurudev. He asked me how things are going. I think, I don't know, you know, I'm here, but so much in my heart, what to do? And then he said, Baba, you had so many mothers. You're attached now to one mother, but how many mothers you had? Maybe in a pig, you had also a mother in a pig. It's a pig. So many mothers you left. Where are they? Why? How are you crying now for them? You're crying for this mother, for in this body. So what? Your real mother, your real father is standing beneath, in front of you. He's saying that. He told me this. Your real mother, father is in front of you. And then at that time when he told me, somehow or another, all this grieving what I had in my heart was totally away. I didn't felt that day one tear came in. It didn't came in my for my family. Somehow he brought me this attached feeling. And from there, I was totally focused for what I came to get there. And I forgot also the days, which day I was living it, totally. I didn't know if it's Thursday, Saturday, Sunday, I don't know. You know, I just woke up there and I was totally in bliss by the association of him and totally overflowing with his Harikatha and concentrating every day what he was telling. But somehow or another, I didn't want to come anymore to my family. I was totally fixed. This is where I want to be. My whole life, I want to serve my Gurudev. That was my true wish. But on 9 February, something happened. What was very, I was devastated. Actually, totally devastated. I cannot even tell you what kind of state I was there, and not only me, all the devotees there was like a true father, you know, left us behind in a way that we didn't expect it. Because Krishna has, he felt that actually it was, he already gave some signs, I heard afterwards. He went to Gopalji. And there was a temple there building,
and the installation has to took in the future. It would like couple of months. The installation would be there, but he already told the pujari that I will not be to take darshan of this installation. So everyone was a little bit confused. Why he's telling this kind of words? And when he left for Mayapur for the GBC meeting, day before the meeting, he left his body in a very wonderful way, actually, by speaking about Jagannath Mahaprabhu, his pastime, why he stayed so many years in Jagannath Puri, and how Mahaprabhu was, in what kind of mood he was seeing Jagannath. How the union is there also. How the Vipralamba Bhav, Vipralanda Kshetra is there, but still also Milan is there. And he was describing this Milan, how Radha Krishna is coming together, and when they are coming together, how is looking at Radharani to Krishna. And when he was telling this, tears came in his eyes. And actually his tears you will not see often. Like Srila Patitupavan, Srila Bhaktivedanta Narayan Goswami Maharaj, he was always crying, you know, when he was speaking about Nanda Maharaj, Yashoda Yashoda, and the Leelas. Always tears came in his eyes. But Gorgina Maharaj, Srila Gorgina Maharaj, he will not see tears. But when he was speaking about this, everyone saw that the tears were coming. And he became silent. His breath was going very, you know, deep and high. You know, it was, you saw that something was happening. And then he instructed his devotee to do sankirtan, naam karo, naam karo. And he instructed also one devotee to bring his Gopal Jew, his deity, in front of him. This is the deity, Gopal Jew. This is actually the original picture what was always in his bhajan kutir. I got this when I came to Holland. A pujari donated me for this, and I was very, you know, very happy with this, because he was always, Govinda Maharaj was always sitting in his bhajan kutir chanting. He's got strict time of chanting, do his translation, but when he was chanting, he was always meditating on this exact. This was also the original frame, everything. He was there on the left side of him, and he was always looking at Gopalji and meditating on him. And that was also his last. He said, "Go bring Gopalji in front of me." And then he said, "Gopal, Gopal, Gopal." And then suddenly he left his body. Very amazingly, actually. In a very nice way, the best way actually to leave his body. He was a big example how we have to live in the body and how we have to leave the body also. Totally, you know, in control he was there. And, you know, and it is said, Mahapurush, how we can know, come to know when we are speaking about a Mahapurush. Usually, afterwards when someone is leaving his body, then everyone wants to praise the person. That is usually. And when he's around, everyone is criticizing. Yeah? But actually, in a devotee, when a devotee is leaving his body, and he's a Mahapurush, then people are getting the realization who he was. Because it is stated in the scripture that Jamaraj cannot come to him. Jamaraj cannot come to him. Jamaraj is scared of a devotee, actually. His not Jamaraj, but all his Jamadutas cannot come in front of Mahapurusha as Gorgunda Maharaj. So the death, what is the meaning of death? Cannot come to him by his own will or by Krishna's will. One of the each other. Krishna's will, Mahaprabhu's will, or by his own will, a devotee is leaving his body, a pure devotee. When we speak about a Mahapurush, we saw that at Bhaktivedanta Srila, Bhaktivedanta Narayan Goswami Maharaj, the same thing. Bhakti Pramod Puri Maharaj, we saw the same scene.
And Srila Govinda Maharaj is the same scene. Yeah. He decided, and Mahaprabhu decided to leave his body on a special day of the appearance day of Bhaktisiddhanta Saraswati Prabhupada. He left his body. And actually, it is said, Dukha madhya kona dukha haya guru tara. Krishna bhakta viraha bina dukha nahi dekhi para. That what is actually the most dukha, intense pain, what someone can feel? What is the guru tara? Guru tara means the highest. Dukha. Dukha madhya kona dukha haya guru tara. And it is, that was the question. But the answer of this, we are grieving for so many things in life. When we lost someone, when we something happens, someone is maybe is harsh to me, or I don't know what. We can cry for so many things. We can grieve for so many things. But the real grief, the real pain in the heart, it is stated here in Chaitanya Charitamrita. Krishna bhakta viraha. When we are separated from the dear devotees of the Lord, when that moment arrives, when that moment is on there, then you cannot compare that pain with other pain. That is the most painful situation. When we realize who came in our life and who now is leaving us behind. That situation, when we truly realize that, that is what you say, that is a dukha nahi dekhi para. It is on, we cannot tolerate this. A true devotee, a true disciple. And that is what we, all the devotees, I'm not speaking about myself. There are so many devotees who lived with Srila Govinda Maharaj so many, many, many years. I just came in his last year of his life. So I saw, me, myself also, everyone, that day when his body came in Bhubaneswar, I didn't believe before that Srila Govinda Maharaj left his body. I was thinking it's a big joke. But when his body came out of his car, then I realized, I saw his body, that he left his body. And everyone, I know when his body, they put his body out of the car, everyone was there, and I saw so many devotees fainting in front of him. Couldn't bear the pain. And we had to carry Srila Govinda, but also carry other devotees, because they fainted. They couldn't see it. His dear Guru Maharaj, who was not there anymore. So, with lots of tears, we gave samadhi that day to Srila Govinda Maharaj in his bhajan kuti, where he also was doing his bhajan sadhana, at that same place where he always was sitting. In the same place, we dig the hole there, everything we prepared, and we put Srila Govinda Maharaj's divine body there in samadhi, and it was very emotional thing. But somehow or another, most of the devotees who was witnessing this, and also we were putting all the mud on his body and everything, we felt that this pain, what we actually was feeling, will never go away. That was so deep. Anyways, we are living now in 2021. I cannot 2021 centennial. I'm so excited about that. But anyways, 2020, we are living, and today I was going there, what I felt actually that day and what I'm feeling now, and I'm seeing, you know, and I'm talking to myself from where is that tears, the true tears what I had. Because that was the true feeling what I had to capture. And every day, every moment I had to cry for my Gurudev. But now, so much other feelings, occupations are there. And I'm feeling very unfortunate, actually, that I cannot
feel this pain what I had there. I feel separation from him, but the true pain what I felt is I cannot produce that. And I felt that I'm lacking that. I'm lacking. But I don't know. I think same feeling I have always, that Srila Govinda Maharaj is there always watching over us, and also to his Vaishnavas, disqualified Vaishnavas, all the gurus and sadhus who are coming, they are respecting Srila Govinda Maharaj in such a way what I feel that he's still there, you know. That is also what I appreciate from the disciples of Srila Bhaktivedanta Narayan Goswami Maharaj, he himself, and also his classes, how they are caring and giving respect to Srila Govinda Maharaj in a way that I didn't saw also. I'm seeing sometimes, I'm going to YouTube and I'm watching some lectures about Srila Govinda Maharaj by devotees who is still in ISKCON and everything. And also sannyasis who are speaking on this day of Srila Govinda Maharaj. But I'm always surprised what kind of knowledge and what mood are Bhaktivedanta Narayan Goswami's disciples has got for and respect for Srila Govinda Maharaj. All the details they are knowing. Senior devotees came to Bhaktivedanta, took shelter of Bhaktivedanta Narayan Goswami Maharaj. And Bhaktivedanta Narayan gave such much utmost respect to Srila Govinda Maharaj. He said, actually, he said this, that now that Srila Govinda Maharaj has left, there's not such a caliber Vaishnava left in ISKCON. He told this. That was Prabhupada's prasad, what left, what was went away. And he told also that he was a Mahapurush. He was a very, very exalted Vaishnava. And several times they came together also. They had a very nice relationship. And there, in this way, I'm very happy that also, like today, Bhaktivedanta Srila Maharaj is here. And he could also think, today I will take my rest. But because of these two titis, also for my Gurudev, my first Gurudev Bhaktivedanta Guru, he wants to give respect to him. That is the mood. That is his mood, and that is the mood of a Vaishnava, to always beg the mercy of our Guru, and by doing this, giving utmost respect to this merciful personalities who are coming in our life. Somehow or another, maybe we can become a true disciple, a true sishya, by surrendering our heart, surrendering our mood, and also try to represent him in such a way that he will be very pleased. That is our thought. That is our try to be focused on this. How can I please my Gurudev? In which way? And when this is our agenda, then you will see how the mercy will come, truly. But when we are not focused on this, thinking, I'm coming in this path, whatever, I feel I can do something or not. That is not how we can please Gurudev. Disciple means discipline. Srila Govinda Maharaj was always emphasizing this. Disciple means you have to be disciplined. Discipline means you have to discipline your mind. This mind is your enemy. It's your biggest enemy. Your conditioned soul, this mind is your biggest enemy. And this mind will always take you apart from the true source. And that is Krishna's and his devotees. But we have to discipline the mind. And although the mind is fixed in other things, attracted to other things, we have to bring the mind back. Bring the mind back. Focus. How many how many years I have to go? I have still left. And with these years, we have to be very serious. Very serious. And there are so many things, like Swami Prabhupada also, when one thing I want to mention and then I will finish. Swami Prabhupada, in 1990,
75, 3 years before I was born. He was, 1997. The year that I, the year what Swami Prabhupada would left his body, 1997, that was the year I also took birth. That year he went to Bhubaneswar. Yes. So that year he was there, and at that time there was nothing there. Only one, his bhajan kutir was there. The devotees there was thinking why Swami Prabhupada came to there and why he wants to stay there in this bhajan kutir, because at that time Swami Prabhupada was acharya, it was his last year. So everyone wanted to offer him the best situation and the best room and everything. But Swami Prabhupada decided to stay there with Srila Gourvinda Maharaj. And he predicted, his prediction was there that here in this holy dham, this Jagannath Puri. Is Jagannath not different from Jagannath Puri? Here, so many things will happen. A big temple will come, a preaching center will come. So many devotees will be attracted to the Sri Sri Balaram Mandir. And what did Srila Gourvinda Maharaj? He was totally, he had totally faith in his words of his guru. Although he didn't saw how it will be happy, he didn't have anything. A big temple would come there. But he had faith, he had true faith in his instruction. And everything what Swami Prabhupada told, everything manifested also in a very wonderful way. And why I'm telling this? Because actually I'm seeing the same thing happening again. The same thing is happening again, that so many predictions are there, also for Holland, also for the world. So many predictions are there, given. And this prediction was there years, Sri Bhakti Danta Sri Maharaj is here. Yeah? I'm not saying something what is not true. He is one of the person who has also predicted so many things here in Holland, what will happen. And I was always hearing this, I was thinking, Maharaj, nice to hear, but kab hoenge, not in this life. But still, he was always giving these hints to us. And I'm seeing, the words of a Vaishnava is never a lie. Never. It can never be a lie. That is one thing I learned from the hard way. I was thinking, because I always understand the word of a Vaishnava, when a Vaishnava speaks something, Krishna make sure, otherwise, if it seems impossible, Janami Name Bhakta Pranana Shruti. So, in this way, when a Vaishnava is speaking something, we have to be very careful and listen. Because actually, Chaitya Guru is speaking, Balaram is speaking to the medium of a Vaishnava. And when they are with true heart saying, giving us instruction, we have to be very serious in this, get this instruction and carry out this instruction. And you will see so many amazing things will happen. And always I'm finishing now my lecture by this, saying you all that open your eyes. Remember these words, what I'm trying to say to you all. This prediction, this is not like Swami Prabhupada's prediction. It was not something words. It is a true prediction. And this prediction is still going on. The mission of Mahaprabhu is just beginning. It's just beginning. And so many things will happen. And by the grace, that's why I'm very happy that Maharaj is here. By his mercy, everything started. I'm feeling that this is also just the start. This 6 year is just the start of the seminar. And now the true preaching will begin. The true preaching will begin in different ways, in different level actually. And many, many things will happen. And that's why I'm very excited actually. I cannot tell you how excited I am. But
I'm telling you one thing. Be always sincere on the spot. Try to not lose your focus. For what reason you came? How you came in this path? How you came actually to your Gurudev? Don't forget this. And try to be very sincere and try to please the Vaishnavas. What? How to please them? That's not how what I'm what please me. No. What is pleasing my Gurudev? With this mood, you will see how Mahaprabhu will grab you and put you in the place where he wants. When Gurudev is desiring that my disciple will grow, then some way or another, everything will be arranged. Everything will be arranged. But we have this, we need this desire. How to please the Vaishnavas? How to please the Vaishnavas? This is our agenda. Only this agenda is sufficient to make very, very big steps on this path of bhakti. So, I took too much time, but anyways, I'm very happy that Maharaj gave me some opportunity to purify my tongue to speak about my dear Gurudev Patipavan Srila Gour Govinda Maharaj. And I begging Maharaj that he will always shower his mercy, continue to shower his mercy and show us the path and how we never lose our focus and that we are always focused in this Mahaprabhu's mission. Vancha kalpatro bhishya kripa sindhir bhaya vachya patitanam pavim bhiyo vaisya vidyo namo namo. Sasikala, aajao. Aajao, 5 minutes bol jao. Aajao, jaldi. 5 minutes bol jao. Jaldi aajao. Haan, aajao. Haan? Aajao. Jaldi aajao. Aray, aajao. Ek phool dekar ki jao. Jaldi, jaldi aajao. Haan, koi baat nahi. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Ram Ram, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Timaranda Shagan Gana Salakaya, Chakshu Mitamina Tasmai Shri Guruve Namaha, Vanchakal Patruba Shakripas in the Levacha, Patita Nampa, Nebhio Vaishnavi, Bhio and Monma. Hofnito Koiko Batani sub Vaishnava Darsanagare. I'm very happy that Maharaj is here. First of all, I want to pay my heartly obeisances to my Siksha Gurudev, Ichalila Praveshta Omishnupara Srila Gour Govinda Goswami Maharaj, also to my Srila Gurudev, Ichalila Praveshta Omishnupara Srila Gurudev, Srila Narayan Goswami Maharaj, and Bhaktisanta Saraswati Thakur Prabhupada, all our Guru Varga, to Maharaj. He's so merciful. He came here and to speak about the glories of especially Bhaktisiddhanta Saraswati Prabhupada. He was in India. For so many days, he was speaking about the glory of Bhaktisiddhanta Saraswati Prabhupada, about Nam Tattva. And yesterday, he had 3 programs there in India. And after that, he went to the airport, came straight to us to speak about the glories of Bhaktisiddhanta Saraswati Prabhupada and Srila Gour Govinda Goswami Maharaj. We are very fortunate, actually, that we came in this line. Actually, we are not so far away from the fire, actually, or fire of the of Radha. With fire, I mean, we are not far away. To actually Shriya Gurudev, who is actually who came to us, especially Srila Gour Govinda Maharaj, who was the first guru who came in our house, 1996, 1995, he came, and he came to our house, and actually, he was
searching the devotees who invited him, they were searching some place for him to stay and to give Harikatha. And fortunately, we had a big house at that moment. We had a very big house. And so we said, we have a big house, so he can come. But we never met a pure guru before. So by good fortune, somehow or another, he knocked. Actually, he came to our house. And it was a very nice, when I saw him for the first time, I thought, oh my God, what is happening here? Like the moon, full moon is here. So brightly, you know, so much, such a beautiful appearance was there. So he came, and we didn't knew how to serve sadhus and how to welcome him. But we were very happy that Shamarani also was there, and Vrinda Vilasini, those who were senior disciples of Swami Bhakti, Swami Prabhu, they were there. So under their guidance, we welcomed Gourvinda Goswami Maharaj at home. So he stayed there. He gave Harikatha there. He was speaking like, actually, he looked so quiet and peaceful. But when he was speaking, it was like a lion, like madness of Nityananda Prabhu was coming in him. And, you know, and sometimes also what Vijay also experienced, sometimes also when he was speaking Harikatha, he had a stick. He was sometimes singing bhajan, sometimes he was speaking Harikatha, and suddenly he was singing, you know, bhajan, and then he was swinging with his stick. Sometimes those like Krishna Kripa, he says he was knocking with a stick. Like Gurudev was speaking one time, he said like he was like a manifestation of Abhiran Thakur, because when he was there, in his pastime, those who he was hitting got Krishna Prem. And like that, Srila Gourvinda was hitting also like this. But everyone, it's not, everyone was very, they wanted very eagerly to be hit by the stick. So anyhow, we didn't know how to serve him anyhow, but somehow or another, we, Maya, got opportunity to cook for the first time for sadhu, washing his clothes and everything. I was assisting Maya. We were also assisting Maya in that. And sometimes he was taking prasadam and we were seeing how he is taking prasadam. Sometimes he was seeing us and then we were hiding, you know. Because sometimes, because he was the first sadhu, I thought maybe he's speaking with Krishna. Maybe Krishna, we can see through him Krishna. So sometimes we were looking what he was doing, and every time he caught us. So, but each time when he caught, he was doing like this and laughing. He knew what was going in our mind. Anyhow, he was very pleased somehow or another. I don't know why, but he was very pleased with us. And he predicted that from now on, lots of sadhus will come to your house. But at that time, I thought, he's enough. So he's the one and only, I was thinking, because... and later on, now I'm realizing what he meant. That because in 1996, when he, Vijay, also when he came, Vijay was very much attached also to Srila Gourvinda Maharaj, so he left us. And it was a very painful experience for us when he left us, because we were very much attached to Vijay. And each time when he was in India, we were calling him, and trying to convince him come back to Holland. But he said, no, no, I have plans for you. I still have the letter which Vijay was writing to me. So you have to be serious and come and live. I have a plan for you. You should come in Bhubaneswar and live there and do your sadhana bhajan. So be serious so that you, very soon you can come. And we were each time when Vijay was phoning, we were crying, enough, out of separation. But anyhow, when Vijay was there, he was very serious in everything. And but then Srila Gourvinda Maharaj, when suddenly we were in Holland, Vijay was there, and we heard the news that Srila Gourvinda Maharaj went into Aprakat Lila. So
like Vijay was telling, it is very painful to hear this, because you are experiencing lots of pain, but the pain you are experiencing when your dear one, who's for your heart actually, who leaves this world, is very painful. You cannot actually describe that. I remember when I heard that, it was like a thunderbolt, you know, struck us. I cannot describe. It was so... I don't want to think about actually that, but that moment. But it was very much painful. I remember we went outside. We were living in Scheveningen, nearby the beach. So me and my mom, we all went outside. We didn't knew what we were thinking. Like a mad person, we went outside. It was very late in the evening. So walking, thinking, what is happening to us? So I was thinking that is so. Srila Gour Govinda Maharaj, okay, he went into Aprakat Lila. And this is the last time I'm accepting actually a guru. Because after him, I don't want anyone to accept anyone. Or if in case, if by good fortune, I will meet someone, then he should be very young, you know, very young, so that he can stay for long with us. So that I was experiencing. And... anyhow, in 1996, Srila Gurudev came very quickly. And Srila Narayan Goswami came. But he was, before he came, some introduction was about him, how he looked like. And I remember Rinda Didi, she brought a film and she was so showing how Srila Narayan Goswami looked like. But I was not interested. I was seeing Srila Narayan Goswami, but I was not so interested because I was, you know, in 1996, I was in lots of pain. And we were all lost, Vijay, whole family. But then I thought, a Mahapurush is coming to the airport in Holland. Let me go at least to welcome him. But when I went there, I remember I got the same feeling when I saw, when we had eye-to-eye meeting with Srila Gurudev and his lovely smile, you know. It captured my heart, and I thought, oh my God, the same feeling which I had for Gour Govinda Maharaj, I'm having for Srila Gurudev. So, and then at that moment, I was thinking, I hope he will initiate me, because before I was thinking, I will not take a guru. But then, so by good fortune, I was initiated in 1996. And then Srila Gurudev, you know, he is not an ordinary personality, because he is... Raman Manjari, and today is also appearance day of Srila Bhaktisiddhanta Saraswati Prabhupada. He is Nayanman Manjari, who is actually the manifestation of the eyes of Srimati Radhika. And like the eyes of Srimati Radhika is dear to her, in this way, Nayanman Manjari is also dear to her. So, actually, after Srila Prabhupada, then Srila Narayan, Gour Govinda Maharaj came, and then Srila Gurudev, and then his arms are coming here, like Maharaj is coming, this is the arms. Gurudev's arm is very long, eh? Still, and now today he came, today is such a, you know, to speak about the glories. And also Maharaj, he's very special, because his Gurudev, Bhakti Swarup Siddhanti Goswami Maharaj, he was the direct disciple of Bhaktisiddhanta Saraswati Prabhupada. And one thing, what I have heard, is Maharaj told personally also, last year, I think he told, that when his Gurudev, Bhaktisiddhanta Swarup Siddhanti Maharaj, was the direct disciple of Bhaktisiddhanta Saraswati Prabhupada, when he was in his last days, before, entering into Aprakat Lila, Maharaj was there. You know, he was at his head and massaging his head and everything. And in this way, when Maharaj was in his presence, he went into Aprakat Lila. So fortunate we are to have Maharaj here. So he can speak so much. You know, he's like, you know, Rasanand was his, before he was Brahmachari name. So much Ras, and still so much Ras is coming. So Maharaj is here, so let we hear from him and the glories. Manchaka Patrubasha Kripa Sindhu Deva Chapatitam Pavana Deva Vashna Deva Vashna Deva Vashna Deva Hare Krishna Hare Krishna Gaur Brahmanande Hare Hare Hare.
Hare Krishna. Ek minute do kirtan, okay? Shri Krishna Chaitanya Nityananda Advaita Gadadhar Shiva Sadhi Gaurabhakta Vrinda. Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Shri Advaita Gadadhar. Gurave Gaura Chandraya Radhikaya Istadalaye Krishnaya Krishna Bhaktaya Tad Bhaktaya Namo Nama Pancha Kalpadarubhasya Kripa Sindhu Bhayabacha Patitanang Pavanibho Vaishnavibho Namo Nama Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Shri Advaita Gadadhar Srivasadi Gaur Bhakta Vrinda Bala Hare Krishna Krishna
Krishna Krishna Hare Hare, Hare Rama Hare Rama, Rama Rama, Bola Hare Krishna Hare Krishna, Krishna Krishna Hare Hare Rama Hare Rama, Rama Rama Hare Hare, Hare Krishna. Somebody do translate? Tum kar rahe ho? Theek, Hare Krishna. Sarvapratham, mere Guru Pad Padma, Nitalila Prabhishnu Vishnu Pada Ashtodara Sata Sri, Sri Sri Mat Bhakti Sri Roop, Siddhanti Goswami Maharaj ke Charno Kamala mein Anant Koti Sashtanga Dandavat Pranam karta hu. Tat Paschat, mere Sikha Guru Pad Padma, Nitalila Prabhishnu Vishnu Pada Ashtodara Sata Sri, Sri Sri Mat Bhakti Vedanta Narayana Goswami Maharaj, Srila Gour Govinda Goswami Maharaj ke Charno Saraj mein Shraddha Puspanjali Arpan karta hu. Upasthit Vaishnava Vaishnavi, sabhi ko main yathayogya pranam karta hu. Hare Krishna. Aaj hum logon ka bahut bahut badhiya din hai, acha din hai, kyunki aaj do do Vaishnavon ka ek ka avirbhav aur ek ka tirbhav hai. Ye do aaj tithi hai. Kehte hain abhi abhi hum log shravan kar rahe the. कहते जो जगत में जो सबसे बड़ा दुख है, जब महाप्रभु राय रामानंद को प्रश्न की, जगत में बहुत तरह का दुख है, लेकिन ये सारे दुखों में सबसे बड़ा दुख क्या है? कहते सबसे बड़ा दुख है जब हम वैष्णव से बिछड़ जाए, वैष्णव से जब हम अलग हो जाए, ये जीवन का सबसे बड़ा दुख है, जिसको लेकिन एक दृष्टि से वो दुख है, लेकिन दूसरे दृष्टि से आनंद भी है. इसलिए हम लोग कहते हैं, कोई वैष्णव जब शरीर छोड़ता है, कहते विरह महोत्सव. हम लोग महोत्सव शब्द प्रयोग करते हैं. महोत्सव मतलब फेस्टिवल है, बढ़िया फेस्टिवल है, हैं? कहते एक तरफ में दुख भी है और एक तरफ में आनंद भी है. बोले दुख क्यों है? बोले दुख इसलिए है, कहते एकाकी अमार नाही पाए बल हरि नाम संकीर्तने. कहते जब तक वैष्णव का संग नहीं हो, कहते भक्तिस्तु भगवत भक्त संगे न परिजायते. भक्ति जीव को मिलता ही कैसे? बोले केवल भक्तों का संग से ही जीवन में ये भक्ति मिलती है. इसलिए अगर वैष्णव का संग नहीं मिले जीवन में, कभी हमें भगवत भक्ति मिल ही नहीं सकती है. इसलिए वैष्णव का कृपा से ही हम भगवान की भक्ति कर सकते हैं. इसलिए जब वैष्णव लोग हमसे बिछड़ जाते हैं, इसलिए कहते ये सबसे बड़ा दुख है, हैं वैष्णव दुख है, लेकिन दूसरे तरफ में आनंद है. बोले आनंद क्यों? हम महोत्सव शब्द क्यों प्रयोग करते हैं? कहते जब एक मंजरी एक सखी राधा रानी के आदेश को प्राप्त करते हुए गोलोक वृंदावन से ये मर्त्य जगत में आते हैं और आ करके अनंत जीवों को भगवान की भक्ति में लगाते हुए, अनंत जीवों को भगवान की भजन में लगा करके जब इसी दुनिया से अपना धाम में चले जाते हैं, वहाँ पर बड़ा उत्सव होता है. गोलोक वृंदावन में राधा रानी कृष्ण सखियाँ उनको स्वागत करते हैं. कितने सारे जीवों को भगवान की भक्ति में लगा करके आए हैं, इसलिए वहां पर बड़ा उत्सव होता है. इसलिए आज समझो एक तरह से आज विरह भी है और एक तरफ में आनंद भी है. और आज श्रील भक्ति सिद्धांत सरस्वती गोस्वामी प्रभुपाद का जन्मतिथि भी है. कहती एक तरह का ये आनंद भी है, हैं? क्योंकि जगत में श्रील प्रभुपाद जगत में इस जगत में पधारे हैं. इसलिए कहते जगत में सबसे बड़ा आनंद क्या है? बोले जगत में सबसे बड़ा आनंद है, श्री प्रभुपाद कहते हैं, इसी जगत में जिसको हम सबसे बड़ा दुख मानते हैं. किसको दुख मानते हैं? अगर हमारी नौकरी चली गई, नहीं तो दुकान नष्ट हो गया, हमारी कोई बिजनेस नष्ट हो गया, नहीं तो पत्नी हमसे अलग हो गया. इस जगत का जो सबसे बड़ा दुख अवस्था में अगर जीवन में किसी वैष्णव का दर्शन मिल जाए, किसी वैष्णव का संग मिल जाए, प्रभुपाद कहते हैं इससे जगत में बड़ा आनंद का विषय कुछ है नहीं.
जगत में सबसे बड़ा आनंद है जब जीवन में कोई वैष्णव दर्शन मिले। इसलिए आज श्रील प्रभुपाद का आविर्भाव तिथि भी है। अभी अभी आप लोग श्रवण कर रहे थे श्रील गौर गोविंद गोस्वामी महाराज का जीवन चरित्र है। इसलिए ये श्री पद्म पुराण में बताए बोले चत्वरास्ते कलौ भाभ्यात हुत कले पुरुषोत्तमात्। कद जब ये कलियुग आएगा बड़े बड़े साधु लोग कहाँ पर जन्म ग्रहण बोले हुत्कल पुरुषोत्तमात्, बोले उत्कल देश में श्री पुरुषोत्तम ही सब वैष्णव लोग जन्म ग्रहण करेंगे। वहीं से ही ये भक्ति धारा वहीं से ही प्रकट होएगी। इसलिए इसी दृष्टिकोण से ही हमारे श्रील गौर गोविंद महाराज कहाँ पर जन्म हुए बोले उत्कल देश में श्री पुरुषोत्तम क्षेत्र में जन्म हुआ है। और कहाँ पर बोले गदाई हैं, कहते जो ग्राम का नाम है गदाई गिरी। गदाई मतलब होता है श्री गदाधर पंडित, गदाई मतलब होता है जहाँ पर श्री गदाई गिरी, गिरी मतलब होता है पर्वत, जहाँ पर श्री बरसाना धाम। समझो जैसे बरसाना कहते हैं, बरसाना क्यों, कारण क्या, राधा जी की जन्म स्थान है। इसलिए ये महापुरुष का जो जन्म है वो गदाई गिरी में ही इनका जन्म हुई। और इनकी बड़े अपराकृत और इनकी बड़े दिव्य दिव्य इनकी सुंदर सुंदर कथाएं हैं, बड़ी सुंदर सुंदर इनकी कथाएं। कहते ये महापुरुष कहते जो ये जो गोपाल जी को दर्शन कर रहे हैं, ये गोपाल जी इनके घर में आए कैसे। कहते ये गोपाल जी पहले ये वृंदावन में रहते थे, ये ठाकुर जी पहले किसी भक्त घर में, ये वृंदावन में ये ठाकुर जी रहते थे। और वो स्वयं उन्होंने स्वप्न दिया जिसके घर में वृंदावन में रहते थे, मेरे को लेकर के गदाईगिरी में एक भक्त हैं उनको घर में हमें छोड़ करके आ जाओ। लेकिन उन्होंने स्वप्नों को सोचा, पता नहीं स्वप्न तो कितने सारे आती हैं। लेकिन फिर स्वप्न दिए ठाकुर जी, ये गोपाल जी फिर स्वप्न दिए, बोले तुमने मेरे बात को तुमने सुनी नहीं, अब उनकी वंश में दे करके आओ, उनको घर में दे करके आओ। क्योंकि ठाकुर जी को पता था इसी वंश में श्री गौर गोविंद महाराज, इसी वंश में एक शुद्ध भक्त जन्म ग्रहण करेंगे, ये बात ठाकुर जी को पता था। इसलिए ये ठाकुर स्वप्न दे करके इनके घर में आए। कभी ये ठाकुर जी कभी चोरी हो गए भी ठाकुर जी, लेकिन जो लोग चोरी करके ले गए ले जा रहे थे वो रास्ता में अंधे हो गए, रास्ता में वो सबके सब अंधे हो गए रास्ता में, वो जा नहीं पाए हैं। फिर ठाकुर जी को वहां से फिर वापस लेकर के ये ठाकुर जी को आए। कहते श्री गौर गोविंद महाराज एक साधारण परिवार में जन्म हुए हैं, लेकिन उसी समय जो नौकरी करते थे वो मास्टर का नौकरी करते, टीचर का नौकरी करते थे हैं, टीचर की ये नौकरी करते थे। लेकिन इन्होंने कहते बचपन में ही हैं, इनका जो परिवार मामा जी के घर थे, इनका जो अंकल जी का घर है वो बहुत बड़े हमारे उड़ीसा में बहुत श्रेष्ठ कीर्तन हैं, वो बड़े सुंदर कीर्तन करते थे इनकी मामा जी के घर में। कहते ये बचपन में ही जब ये कीर्तन करते थे, बचपन में कृष्ण विरह में वो बेहोश हो जाते थे। बचपन में कृष्ण कीर्तन करते करते बचपन में ये बेहोश हो जाते थे, कृष्ण कीर्तन करते करते महापुरुष। इसलिए जब उन्होंने सब कुछ छोड़ करके श्री भक्ति वेदांत श्रील स्वामी महाराज जी को पास में आए, बहुत समय तक ये ढूंढ रहे थे हमें सचमुच से कोई सदगुरु की प्राप्ति हो जीवन में हाँ। उन्होंने सदगुरु को ढूंढते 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 श्री वृंदावन तक आए और आ करके श्री स्वामी महाराज जी को साथ में बड़े समय तक बात कर रहे थे, बड़े समय तक बात कर रहे थे। सब शिष्य लोग सोच रहे थे गुरु जी को साथ में बात करने के लिए, कभी गुरु जी किसको साथ में इतने समय कभी बात करते ही नहीं, लेकिन इनको साथ में इतने बात क्यों कर रहे हैं, इनको साथ में इतने बात क्यों कर रहे हैं। लेकिन इन्होंने परीक्षा किए ये सचमुच से ये सदगुरु है कि नहीं। इसलिए शास्त्र में बताया गुरु कर जान के और पानी पियो छान के, ऐसे नहीं गुरु करनी चाहिए हाँ, गुरु करनी चाहिए जिसको तो इसको हमने गुरु बना दिया, शास्त्र मना करते हैं। गुरु
जान करके ही गुरु करनी चाहिए है। इसलिए इन्होंने सारे प्रश्न उत्तर कर रहे थे, करते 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 देखा सचमुच से यही गुरु बनने का लायक है। तो उन्होंने श्रीला भक्ति वेदांत श्रीला स्वामी महाराज जी को उन्होंने अपना गुरु रूप में वर्ण किया। जब इनकी सन्यासी हुई मायापुर में, जब सन्यासी हुई तो वहां पर तीन व्यक्तियों का सन्यासी रूप में स्थिर किया, तीन व्यक्ति को सन्यासी देंगे। लेकिन उसमें जो दंड बन रहा था चार दंड बन रहा था, जो सन्यासी का दंड चार बन रहा था, बोले ये चार क्यों बना रहे हैं, ये तीन व्यक्ति जिसको सन्यास दी जाएगा बहुत पुराना है। लेकिन स्वामी महाराज जी ने कहा और एक भी सन्यासी ग्रहण करेगा, बोले कौन, बोले श्री गौरव गोविंद महाराज। लेकिन कुछ लोग ने ऑब्जेक्शन किया है, कुछ लोग बोले क्यों ये नया नया अभी अभी आया है, इतने नए और आप इतने जल्दी जल्दी इनको क्यों सन्यासी दे रहे हैं। तब श्री भक्ति वेदांत स्वामी महाराज कहते हैं, जो अंग्रेजी दूसरे दूसरे जो अंग्रेजी भक्त लोग थे, बोले तुम लोग कब सन्यासी करना शुरू किए हो, कितने उम्र से भक्ति करना शुरू किए हो, बोले इतने उम्र से गुरु जी को पास में आए। बोले जानते हो ये गौर गोविंद महाराज कितना साल से भक्ति कर रहे हैं, जब ये माँ की पेट में थे ना है, कभी जब माँ की पेट में थे तभी से ये भक्ति कर रहे हैं। क्योंकि जब एक मैया, क्योंकि जो जन्म हुए भक्त परिवार में जन्म हुए, इनको वंश में ठाकुर जी ये गोपाल जी, इनके घर में गोपाल जी की सेवा पूजा होता था, इनकी परिवार के पूरा इनका पिता माता परिवार भक्त थे। बोले ये जन्म से ही जन्म से नहीं माँ की पेट में रहते समय भजन करते थे। जैसे एक बच्चा माँ की पेट में है, वो माँ जब तुलसी परिक्रमा करती है, मंदिर परिक्रमा करती है, गर्भ में वो बच्चा भी, वो भी परिक्रमा करता है। जब मैया जब प्रसाद पाती है पेट में बच्चा, वो भी प्रसाद, वही प्रसाद पाता है। माँ जब कथा सुनती है पेट में बच्चा, वो भी कृष्ण कथा सुनता है, है? इसलिए माँ जब ठाकुर जी को प्रणाम करती है उसको पेट में बच्चा, वो बच्चा भी ठाकुर जी को परिक्रमा करता है, ठाकुर जी को प्रणाम करता है। कहते इन्होंने माँ की पेट में रहते समय ये भक्ति कर रहे थे, ये भजन करने वाले हैं। इसलिए श्रीला भक्ति वेदांत स्वामी महाराज ने इनको सन्यास प्रदान किया, और सन्यास प्रदान करते हुए इनकी योग्यता को उन्होंने देख करके फिर उनको बोले जाओ, महाप्रभु का भविष्यवाणी है, पृथ्वी ते आछे जात नगरादि ग्राम सर्वत्र प्रचार है विमोर नाम। ये महाप्रभु का भविष्यवाणी, एक दिन ऐसा आएगा संपूर्ण पृथ्वी में महाप्रभु का वाणी प्रचार और प्रसार होगा, ये महाप्रभु का भविष्यवाणी। इसलिए श्री भक्ति वेदांत स्वामी महाराज ने ये महापुरुष को उन्होंने उड़ीसा में प्रचार करने के लिए भेजा, बोले तुम उड़ीसा के हो, तुम उड़ीसा में जा करके उन्होंने प्रचार करो। लेकिन जब ये प्रचार करने के लिए आए तो वहाँ पर ढूंढ रहे थे कहाँ पर मंदिर होगा, तब लोगों को पूछे भैया मैं कहीं रात में कहीं रुक सकता हूँ, कहीं पर रहकर भजन कर सकता हूँ। लेकिन एक जंगल में कोई एक कुटिया था जिसमें भूत रहते थे, हाँ जिसमें भूत रहते थे। बोले बाबा रहना चाहते, बोले उसी घर में बता दो, जाओ उसी घर में जाओ। इनको घर में भूत रहता था जंगल में, उन्होंने उसी घर को में उन्होंने दे दिया। लेकिन ये तो महापुरुष है, हैं, ये तो महापुरुष महाभागवत है, इसलिए जब उसी घर में उन्होंने भजन साधन किया, इनकी भजन साधन से ही वो अपने आप भूत कहीं चला गया, हैं, वो भूत का उद्धार हो गया अपने आप। क्योंकि जब परिणाम करते हैं, हाँ, इनके मुंह सुनते ही भूत का भी सदगति प्राप्त हो जाती है। फिर उन्होंने भुवनेश्वर में उन्होंने मठ को उन्होंने श्री भुवनेश्वर में स्थापन किया। स्थापन करते हुए महाप्रभु का वाणी उन्होंने वहीं से उन्होंने प्रचार करना उन्होंने शुरू किया। कहते ये महापुरुष जब था पुरी में, मेरे मन में बड़ी इच्छा होती थी हरी कथा सीखने का, हरी कथा कैसे सीखे। मैंने पूछा यहाँ पर कोई है जो कि अच्छे हरी कथा सिखाते हैं, तो बोले अभी दो व्यक्ति है जो बड़े सुंदर हरी कथा बोलते हैं। बोले कौन कौन, बोले एक मथुरा में श्री भक्ति वेदांत श्री नारायण गोस्वामी महाराज, और एक भुवनेश्वर में श्री गौर गोविंद महाराज। कहते ये दो जो व्यक्ति है बड़े सुंदर हरी कथा सुनाते हैं और बच्चों को भी हरी कथा सिखाते हैं।
तभी मैंने सुना था इनका नाम, ये बड़े सुंदर हरिकथा बोलते। हरिकथा कैसे बोलते हैं? जब भुवनेश्वर में रहते थे, जब हरिकथा बोलते थे, एक एक साथ में चार चार घंटा, पांच पांच घंटा हरिकथा बोलते थे। अंग्रेजी भक्तों के लिए विजय रहता होगा, उनके लिए अलग है, हाँ, बंगाल में, ओडिशा भाषा में और अंग्रेजी भाषा में, अलग अलग भाषा में वो हरिकथा बोलते थे। कहते कि सब बार नित्यानंद त्रयोदशी आए, नित्यानंद त्रयोदशी आया तो उन्होंने पाँच सात घंटा तक कंटिन्यू कथा सुना है, हैं? और मैंने सुना जब वो विदेश में आए, विदेश में आकर जब कथा सुनाते थे, बस अभी तक तो एक घंटा दो घंटा कथा हो गया, बोले अभी तक तो मैंने मंगलाचरण नहीं किया, अभी तो मैंने मंगलाचरण नहीं किया। जब कथा सुनाते थे आवेश में आकर के, हैं, तीन तीन चार चार घंटा भगवान की कथा सुनाया करते थे, जैसे हरि कथा, जैसे हाँ जब हरि कथा बोलते थे उनको लगता था, कहते ना श्री रूप गोस्वामी कहते हैं, तुंडे तांडव निबित्ते वितनुते तुंडा बलि लब्धये, कर्ण क्रडो कडम निघटयते कर्णा बुधेव स्प्रिया। कहते जब कृष्ण नाम उनको जिह्वा में उच्चारण होता है, ब्रह्मा जी को निंदा करते हैं, ब्रह्मा तो सृष्टि करना जानता ही नहीं, इतने सुंदर कृष्ण नाम और उसको जप करने के लिए एक जिह्वा दे दिया। मानो श्री गौर गोविंद महाराज जब हरि कथा सुनाते थे, हाँ हरि कथा सुनाते थे, कहते एक जिह्वा से वो तृप्त नहीं होते थे, सोचते थे अगर हमें भी ऐसे हजार हजार जिह्वा शरीर दे देते ना, सारा दुनिया में महाप्रभु का वाणी जगत में मैं प्रचार और प्रसार। इसलिए कहते ये गौर गोविंद महाराज कह देखो कितने बड़े महापुरुष है। जब एक लोकनाथ दास महाराज है, इस कोने में लोकनाथ दास महाराज, ये पद यात्रा करते थे, पद यात्रा करते करते, पद यात्रा समझते हो, हाँ, करते करते कभी भुवनेश्वर में नित्यानंद प्रभु महाप्रभु को लेकर के भुवनेश्वर में आए। जब वहीं पर उन्हें रुके, रुक करके जब एक दो दिन बाद में जाने के लिए तैयारी हुए ना, स्वयं ठाकुर जी स्वप्न दिए हैं गौर गोविंद महाराज को, बोले मैं यहाँ से और जाना नहीं चाहता हूँ, मेरे को यहीं पर रख दिया जाए, मैं यहाँ से जाना ही नहीं चाहता हूँ। तो उन्होंने श्री लोकनाथ दास महाराज को बोले, बोले ठाकुर जी यहाँ से जाना नहीं चाहते हैं, मेरे को स्वप्न दिया, मेरे को यहाँ से जाने मत दिया, मैं तुम्हारे पास में रहना चाहता हूँ। देखो जैसे श्री माधवेंद्रपुरी को श्री गोपाल जी स्वप्न दिए, मेरे को यहाँ से निकालो, मेरे को यहाँ से उद्धार करो, ठाकुर जी इनको साक्षात स्वप्न देते थे, ठाकुर जी इनको साथ में बात कर, ठाकुर जी इनको साथ में। जब वहाँ पर पहले एक कृष्ण मूर्ति था, वो भुवनेश्वर में एक कृष्ण मूर्ति था, लेकिन कभी कभी मंदिर जब खोल कर देखते हैं, वो कभी कभी दिखता था ठाकुर है ही नहीं मंदिर में, ठाकुर जी मंदिर में ठाकुर जी है ही नहीं। फिर ठाकुर जी स्वप्न दिए इनको, बोले देखो यहाँ पर मेरे को अकेले खड़े कर दिए, यहाँ पर राधा रानी है ही नहीं, मेरे को बगैर राधा के यहाँ पर स्थापना कर दिया, मैं चाहता मेरी राधा रानी भी आए, स्वप्न इनको दिए। फिर उन्होंने कृष्ण को साथ में, उन्होंने श्री राधा रानी को उन्होंने स्वप्न दिया, मतलब ठाकुर जी इनको साथ में डायरेक्ट रूप में ठाकुर जी बात करते थे, ठाकुर जी इनको साथ में, ये ऐसे महापुरुष हुए श्री गौर गोविंद महाराज। कहते हैं एक साधु को, कहते हम जो उन्होंने प्रचार उन्होंने कैसे किया, प्रचार उन्होंने कैसे किया, उनका एक शिष्य थे, हैं, उनका नाम शंकर, शायद शंकर है। कहते इन्होंने प्रचार कैसे किया, जब प्रचार करते थे, जब देखते थे बहुत सारे लोग खड़े हैं, बहुत सारे लोग इकट्ठे बाजार में मार्केट में, बस खड़े होकर कथा सुनाना शुरू कर देते थे, बैठ करके नहीं, खड़े खड़े होकर कथा शुरू कर देते थे, और साइकिल को पीछे बैठ करके बहुत कष्ट से उन्होंने साइकिल को पीछे बैठ करके एक देश से दूसरे जगह पर जा जा करके उन्होंने हरि कथा को उन्होंने प्रचार किया, बहुत कष्ट सहन करके उन्होंने ये हरि कथा को प्रचार की। यहाँ पर बोले इनको इस्कॉन के जो सन्यास लोग थे इनको बहुत डरते थे, इस्कॉन के सन्यास लोग उनको बहुत डरते थे। बोले क्यों डरते थे, क्योंकि महाप्रभु का जो शिक्षा है, भालना खाई हुए और भालना पड़ी हुए, ये महाप्रभु का शिक्षा, मतलब बढ़िया बढ़िया खाना नहीं और बढ़िया बढ़िया पहनना नहीं, महाप्रभु का शिक्षा है। महाप्रभु भक्त जो तो वैराग्य प्रधान, महाप्रभु का भक्त थे, भुवनेश्वर में रहते विजय को पता होगा, वहाँ पर जो खाना पीना बहुत सीधा साधा,
एक चावल होगा और कोई एक किस तरह सा कोई एक सब्जी नहीं तो पतला पतला दाल होगा। किसने बोल दिया यहाँ पर तो खाना बढ़िया नहीं मिलता है, यहाँ पर तो सीधा साधा चावल और कोई सब्जी नहीं तो पतला पतला दाल है। तब गौर गोविंद महाराज बोले देखो महाप्रभु का जो शिक्षा है बढ़िया बढ़िया खाना नहीं और बढ़िया बढ़िया पहनना नहीं, सीधा साधा खाओ और भगवान की ज़्यादा से ज़्यादा भगवान की भजन करो। जिसको भजन करने का इच्छा यहीं पर रहे भुवनेश्वर में, जिसको भक्ति करने का इच्छा है वो भुवनेश्वर में रहे, और जिसको बढ़िया बढ़िया खाना चाहिए ना पहनना और दूसरे मठ में चले जाओ बोले इसको ना दूसरे जगह में चले जाओ, और जिसको भजन करने का इच्छा वो यहीं पर भजन करने वाले यहीं पर। क्योंकि शास्त्र महाप्रभु रघुनाथ दास गोस्वामी को बोले ना क्या बोले, अगर बढ़िया बढ़िया खाओगे अगर बढ़िया बढ़िया पहनोगे तुम्हारी मन स्वाभाविक रूप में माया में जाएगा है संसार में जाएगा, अगर सीधा साधा खाओगे सीधा साधा पहनोगे फिर स्वाभाविक रूप में भजन में लगेगा। इसलिए पूरा महाप्रभु का जो उपदेश है ये संपूर्ण जीवन में आचरण करते हुए महाप्रभु का उपदेश को रहते थे हैं रहते थे। इसलिए इस्कोन का जो सन्यास लोग होते थे वो कपड़ा कैसे पहनते थे, बड़े हाई भाई एकदम टेरिकॉट और बढ़िया एकदम उसको क्या बोलते बढ़िया एकदम बढ़िया बढ़िया एकदम कपड़े पहनते थे, और ठाकुर को जो स्पेशल भोग लगता था हैं सन्यास लोग तरह तरह का बढ़िया बढ़िया चीज वो खाया करते थे हैं खाते थे। लेकिन ये श्री गौर गोविंद महाराज स्ट्रिक बहुत हाँ अभी बता रहे थे ना हमारी दीदी बता रही थी, वो देखने में बड़े सीधा साधा लगते थे लेकिन जो बात करते थे आप कभी उनका लेक्चर सुनो ना एकदम एकदम दबा करके हाँ बड़ा स्ट्रांग पूरा सीधा महाप्रभु का डायरेक्ट जो वाणी को, क्योंकि अपना जीवन में वो करते थे अपना जीवन में आचरण करते थे। कहते जो जिसको जितना सुंदर आचरण हो उसका प्रचार उतना बढ़िया होता है, वो आचरण करते थे अपना जीवन में इसलिए स्पष्ट बोलते थे। इसलिए इस्कोन का सन्यास इनको बहुत डरते थे, सन्यास लोग बहुत डरते थे। अगर सामने कोई बैठे होंगे ना एक बार उन्होंने प्रश्न कर दिया इस्कोन के सन्यासियों को, ये बताओ जब अजामिल जब उन्होंने बेटे को नारायण बोले उसी समय ये तीन जमदूत क्यों आए, ये तीन जमदूत क्यों आए थे, और जब उन्होंने नारायण बोले उसमें चार विष्णु दूत आए क्यों आए। तब उन्होंने इस्कोन का सन्यासी को सभी को सामने उनको शिष्यों को सामने प्रश्न कर दिया ये तीन जमदूत क्यों आए थे, जब उन्होंने नारायण बोले फिर ये चार विष्णु दूत क्यों आए। अभी कोई कोई उत्तर नहीं दे पाए उनके प्रश्न का कोई उत्तर, सबको सामने उन्होंने सबको गाली दिए सभी को इतना नहीं जानते हो है तीन जमदूत क्यों आए और चार विष्णुदूत क्यों आए, सब सन्यासी क्यों लिए हो हैं, किस लिए तुम लोग सन्यास लिए हो इतनी सी बात नहीं जानते हो। ऐसे ऐसे ना सीधा सीधा उनको प्रश्न करके सभी को सामने सबको हाँ डांट देते थे। इसलिए जो सन्यासी लोग इनको सबके सब गौर गोविंद महाराज को डरते थे। जब इनकी प्रचार इतने अच्छे प्रचार इनका था, इतने सुंदर हरिकथा बोलते थे, कहते दूसरे दूसरे महाराज का जो शिष्य लोग है ना सबके सब भुवनेश्वर में आकर के सबके सब रुकना शुरू कर दिया। दूसरे दूसरे मठ के जो शिष्य लोग थे मतलब इस्कोन के जो शिष्य लोग थे वो सबके सब आकर के इनके पास में हरि कथा सुनते थे। क्यों, जैसे आचरण था जीवन में इनके प्रचार भी वैसे था, बड़ा दृढ़ प्रचार, बड़ी सुंदर हरि कथा बोलते थे, सिद्धांत युक्त हरि कथा बोलते थे। इसलिए वो छोड़ छोड़ ओके ओके इसलिए दूसरे दूसरे मठ के हैं जो दूसरे दूसरे सन्यासी का शिष्य लोग जब इनको पास में कथा सुनने के लिए आते थे। अभी इस्कोन के जितने आचार्य लोग थे ना इस्कोन के जितने आचार्य लोग थे सब के सब आचार्य लोग तो डर गए, हो ना हो हमारे सारे शिष्य ये गौर गोविंद महाराज के पास में चले नहीं जाए, इसलिए डरते थे। इसलिए कभी कभी दो इस्कोन के जो आचार्य लोग इनको ऊपर में ईर्ष्या करना शुरू कर दिया, इनको पर द्वेष करना शुरू कर दिया हाँ इनको पर में ईर्ष्या, क्योंकि इनकी हरि कथा इतने पावरफुल हरि कथा था और इनकी हरि कथा से सबके सब आचार्य लोग इनको डर गए, हमारे सारे शिष्य इनको पास में चले नहीं जाए हाँ। इसलिए यहाँ पर बताए एक साधु को कैसे पहचानेंगे और पहचानेंगे, बोले भगवान को पहचानने का एक उपाय है चरण से,
भगवान को पहचानने का जो लक्षण चरण से, कहते एक साधु का साधु को कैसे पहचाने, बोले मरण से, एक को चरण से और एक को मरण से। मतलब भगवान का परिचय किया, बोले चरण, कहते जो नारायण है उनकी चरण में शंख चक्र गदा और पद्म, ये चार चिन्ह होता है। अब राम का चरण में छह चिन्ह है, लेकिन कृष्ण का चरण में ही केवल 19 चिन्ह, केवल कृष्ण चरण में ये 19 चिन्ह है। कहते भगवान का पहचान चरण से, और भक्तों का जो पहचानने कैसे, बोले मरण से, बोले मृत्यु से उनको पहचानेंगे। देखो कितने बड़े महापुरुष श्री गौर गोविंद महाराज, कितने बड़े महापुरुष है। हम सुनते हैं श्री मध्वाचार्य कहते जब वो हरिकथा बोल रहे थे, हरिकथा बोलते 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 आकाश से पुष्प वृष्टि हुई, देवता लोगों ने पुष्प वृष्टि किया, पुष्प वृष्टि करते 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 उनका शरीर संपूर्ण पुष्प से ही इनका शरीर ढक गया। शिष्य लोगों ने जो पुष्पों को हटाया ना, देखा अंदर में है ही नहीं, मध्वाचार्य तो अंतर ध्यान हो गए। कहते उसी तरह श्रील गौर गोविंद महाराज को है, कभी कभी हम किसी को देखते हैं साल साल तक बिस्तरा में पड़े हुए रहते हैं, साल साल तक उसमें विष्टा मूत्र विसर्जन करते हैं, मृत्यु नहीं होता है, बड़े दुख कष्ट उठाते हैं, साल साल तक पड़े रहते हैं, लेकिन ये महापुरुष हरि कथा कहाँ पर शरीर छोड़े, बोले मायापुर में, महापुरु का धाम में वो हरि कथा बोल रहे थे। विशेष करके इनका जो एक प्रिय भजन था, गोविंद गोविंद गोविंद, इसे उड़िया इन दिस भजन इत उड़िया, ही सो मच लाइक दिस कीर्तन, बोले गोविंद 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 पदुगालु मकरंद से मकरंद पान करी हेले तारिले ब्रज नारी श्री ब्रज नारी कपयारे चित मोर हो निरंतरे चित मोर निरंतरे रहो हा कृष्ण बोली जीव जाओ। दिस इज द ओडिया संग, ही सो मच लाइक दिस संग, यू नो इसका मतलब होता है गोविंद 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 पदु गलुची मकरंद, मतलब भगवान की चरण से मकरंद मतलब अमृत निकलती है ठाकुर का चरण से हैं। इसलिए कहते हमारा जो मन है कैसे, बोले ब्रज गोपियों के चरण में राधा जी की चरण में मेरा मन लग जाए, और राधा जी के नाम को लेते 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 मेरे जैसे शरीर जैसे छूट जाए। इसलिए वो इसी भजन को गाते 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 समय, इसी भजन को गाते गाते उन्होंने अंतिम श्वास को उन्होंने त्याग किया। मतलब है लास्ट में उन्होंने श्री राधा रानी की चिंतन करते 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 लास्ट में उन्होंने ये शरीर को छोड़ा। ऐसे मृत्यु सहज में देखने को नहीं मिलती, जो हरि कथा बोलते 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 हरि कथा बोलते बोलते ही शरीर छोड़ी, ये जीज नहीं मिलती है, केवल इनकी जीवन में देखने को मिलता है, जो भगवान की कथा बोलते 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 वहीं पर उन्होंने शरीर त्याग त्याग दे दिया। इसलिए इसी दृष्टिकोण से इनकी जो जीवन चरित्र, इनकी जो शिक्षा, इनका जो आचरण बहुत बहुत अच्छी आचरण है, बहुत एक शुद्ध महाभागवत का जो लक्षण है, ये श्री गौर गोविंद महाराज जी के जीवन में ये देखने को मिलती है। हमारी जो गुरुदेव भक्ति वेदांत नारायण गोस्वामी महाराज और इनके अंदर में बहुत प्रीति थी, इसलिए जब ये शरीर छोड़े तब प्राय शिष्य श्री महाराज को चरण में आए, क्योंकि ये अक्सर करके ये ब्रज की जो कथा है और महाप्रभु का जो विरह की जो कथा को सुनाया करते थे, ब्रज कथा और महाप्रभु की विरह कथा को सुनाया करते थे। कोई कोई इस्कोन के भक्त लोग इनको विरोध करना शुरू किया, बोले क्या हमारे गुरुदेव नहीं सुनाते थे ब्रज की कथा और गोपियों की बात को नहीं सुनाया करते थे, ये गोपियों की कथा राधा रानी की कथा महाप्रभु की विरह की, उन्होंने बड़े सुंदर इनके ग्रंथ है श्री गौर गोविंद महाराज की महाप्रभु का विरह को ऊपर में, और इन्होंने हमारे जो भक्तिवृंदन नारायण गोस्वामी महाराज जब इनके जगन्नाथ जी का प्रकट कैसे हुए हैं, ये जगन्नाथ जी की देखो, जगन्नाथ जी इनके हाथ नहीं आँख नहीं प्यार नहीं इनके आँख है, ये क्यों है, तब उन्होंने कोई एक पुराने ग्रंथ से
उन्होंने उसको उद्धृत किया है किसी पुराने ग्रंथ से, जिस ग्रंथ जिस कथा को जब हमारी गुरुदेव ने भक्तिवन नारायण गोस्वामी महाराज जब उन्होंने देखा, इतने खुश हो गए महाराज जी, इतने खुश हो गए, बोले ये तो मेरी हृदय की कथा है। कहते थे मेरी हृदय की कथा है जो गौर गोविंद महाराज बोले। महाराज इतने प्रसन्न हो गए, ये जगन्नाथ जी ऐसे क्यों हुए हैं? बोले श्री राधा रानी विरह में राधा रानी की चिंतन करते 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 प्रेम से ही कृष्ण स्वयं ये द्रवीभूत तो होकर के ये जगन्नाथ बलदेव भद्रा की रूप उन्होंने धारण किया। और वो कहते थे महाप्रभु कौन और श्री जगन्नाथ जी कौन है? बोलते थे जो महाप्रभु कहते ये कृष्ण विधुरा, कहते ये जगन्नाथ जी कौन? बोले राधा विधुरा। कहते महाप्रभु कौन? बोले ये कृष्ण विधुरा। कृष्ण विधुरा मतलब है महाप्रभु राधा जी की भाव में विभावित होकर कृष्ण को ढूंढ रहे, कहाँ जाऊं कहाँ पाऊं ब्रजेंद्र नंदन, कहाँ पर मुझे कृष्ण मिलेंगे, कहाँ पर मेरे को कृष्ण मिलेंगे। मतलब महाप्रभु किसको ढूंढ रहे हैं? कृष्ण को ढूंढ रहे हैं। लेकिन ये जगन्नाथ जी किसको ढूंढ रहे हैं? बोले राधा विधुरा, ये श्री राधा विधुरा है। बोले जिस समय श्री राधा रानी है, जिस समय श्री राधा रानी कृष्ण विरह में मूर्छित होकर पड़ी हुई, राधा रानी कहते हे ललिते, जब मेरे ये शरीर छूट जाएगा, कृष्ण बोल कर गए थे कल नहीं तो जा करके कंसों को मार करके मैं परसों आ जाऊंगा, लेकिन परसों बोल करके बरसों बीत गया, लेकिन अभी तक वो श्याम सुंदर आए नहीं, कृष्ण आए नहीं। राधा रानी कहते मैंने बहुत इंतजार कर ली, कृष्ण आएंगे आएंगे आएंगे, लेकिन तो अभी तक आए नहीं कृष्ण, इसलिए और मैं कृष्ण विरह में शरीर को मैं धारण कर ही नहीं सकती हूँ, मैं अभी मैं प्राण त्याग कर रही हूँ। राधा रानी कह रहे ललित है एक काम करना, जब मेरे शरीर ये छूट जाएगा ना, मैं चाहता हूँ मेरे जो शरीर में जो पांच तत्व से जो शरीर बनी हुई, जैसे ये शरीर कृष्ण सेवा में लग जाए। कहते शरीर में जो मिट्टी है, बोले जहाँ पर कृष्ण खेलते हैं, जिस आंगन में कृष्ण खेलते हैं, इस शरीर का मिट्टी लेकर के तुम वहीं छोड़ देना, कृष्ण जब खेलेंगे उनकी चरण की स्पर्श पा करके मेरे शरीर धन्य हो जाएगा। कहते मेरे शरीर में जो पानी है, वो पानी को तुम कहाँ पर छोड़ोगे? बोले कृष्ण जिस तालाब में, कृष्ण जिस यमुना में जल विहार करते हैं, इस शरीर का जो पानी तुम लेकर के वहीं पर छोड़ देना, कृष्ण जब जल विहार करेंगे, कृष्ण का शरीर को स्पर्श का पा करके मेरे जीवन धन्य हो जाएगा। बोले कृष्ण का शरीर, मेरे शरीर में जो हवा है, हाँ उसमें जो हवा है, बोले कृष्ण का जो पंखा झुलाएंगे फैनी करेंगे, कहते वहीं पर छोड़ देना, कृष्ण शरीर को मैं सुशीतलता प्रदान करूंगी। इसलिए मेरे शरीर जो पांच चीज से जो बनी हुई, खिति आब तेज मर्त बम, जो पांच चीज से जो बनी हुई, ये पांच चीज लेकर पांच चीज में मिला देना, कृष्ण की सेवा में जैसे मेरे शरीर लग जाए। अभी राधा रानी शरीर छोड़ने के लिए जा रही थी, इतने में कृष्णचंद्र हैं, कृष्णचंद्र द्वारका में राधा रानी की चिंतन करते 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 कृष्ण भी बेहोश पड़े हुए, कृष्ण का भी हाँ कृष्ण को बेहोश पड़े हुए। जब नारद जी कृष्ण कीर्तन किया, इतने में कृष्ण का धीरे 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 होश आया और कृष्ण ब्रज के लिए चल पड़े, कृष्ण वृंदावन के लिए चल पड़े। जब चल पड़े, इतने में जब कृष्ण आ गए और जब देखा राधा रानी कृष्ण विरह में मूर्छित पड़ी हुई, राधा रानी की प्रेम को देख करके ये कृष्ण धीरे धीरे राधा रानी के प्रेम में धीरे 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 कृष्ण द्रवीभूत होकर के श्री ये जगन्नाथ जी बने। राधा जी की प्रेम को देखकर श्री बलदेव प्रभु भी, राधा जी की प्रेम वैचित्रता को देख करके ये बलदेव प्रभु भी ये द्रवीभूत हो गए। और श्री सुभद्रा देवी और उनका सुदर्शन चक्र, ये जो रूप है, ये कृष्ण राधा जी की विरह में ये जगन्नाथ बलदेव सुभद्रा सुदर्शन बने हुए। इसलिए वो कहते थे, इसलिए महाप्रभु कहते ये जो कृष्ण ढूंढ रहे हैं और जगन्नाथ जी श्री राधा रानी की विरह में हुए, इसलिए जगन्नाथ जी, इसलिए चैतन्य महाप्रभु हैं, क्यों जगन्नाथपुरी में रहते, जगन्नाथपुरी में महाप्रभु क्यों रहे? कारण यही है, जब जगन्नाथ जी के रोज दर्शन करने जाते थे
दर्शन करके किसी भाव से उद्दीपना होती थी। महाप्रभु जिस कारण के लिए आए थे, बोले किस लिए आए थे महाप्रभु, बोले राधा रानी की प्रेम का आस्वादन करने के लिए। राधा रानी कृष्ण विरह में उनकी शरीर में जो दिव्य उन्माद है वो विरह को आस्वादन करने आए थे। इसलिए महाप्रभु जब जगन्नाथ जी को दर्शन करते थे उनकी वही विरह। इसलिए गौर गोविंद महाराज ने अद्भुत ग्रंथ बनाए। जब हमारी महाराज नारायण गोस्वामी महाराज ग्रंथ को देखे इतने खुश हो गए, इतने प्रसन्न हो गए गौर गोविंद महाराज की, बोले मेरी हृदय को उन्होंने प्रकाशित किया। ये तो मेरी भाव है, ये भाव कैसे गौर गोविंद महाराज प्रकाशित किया। इसलिए महाराज जी इनको प्रति जो विश्वास, इनका प्रति श्रद्धा है ना, एकदम पक्की हो गई। ये एकदम ब्रज के पक्के भक्त है, हैं, ये ब्रज के पक्के भक्त श्री गौर गोविंद महाराज। इसलिए गुरुदेव उनको बड़ा प्यार करते थे और इनकी भाव और हमारी महाराज के भाव एक ही था। इसलिए प्राय करके इनका जो शिष्य लोक है, शिष्य लोक जब उनने शरीर छोड़ दिए, इस्कोन के चिन्ह के विरोध हो गए कि जो विरोध में बात करते थे, इनके सारे शिष्य सबके सब श्री गुरु जी के पास में आए सारे शिष्य। और इनके जितने शिष्य गौर गोविंद महाराज की लास्ट में सब संन्यास ग्रहण किए, जैसे श्री आश्रय महाराज, भक्ति वेदांत आश्रय महाराज, ये गौर गोविंद महाराज के आश्रित है, भक्ति वेदांत मुनि महाराज, भक्ति वेदांत श्रौती महाराज है, भक्ति वेदांत श्रौती महाराज और प्रेम प्रयोजन प्रभु जो अरण्य महाराज हुए थे और श्री सुधा द्वैत्य महाराज, ये सबके सब गौर गोविंद महाराज के सबके सब शिक्षा शिष्य है। और कोई कोई इनसे हरिनाम दीक्षा मंत्र लिए और हमारी महाराज से सबके सब श्री संन्यास ग्रहण किए। इसलिए इनका जितने शिष्य लोग थे बड़े धुरंधर शिष्य, बड़े अच्छे अच्छे शिष्य। इसलिए गुरु जी से संन्यास ग्रहण करके अभी सारा दुनिया में महाप्रभु का वाणी को प्रचार और प्रसार कर रहे हैं। इसलिए आज श्री गौर गोविंद स्वामी महाराज जी का आज तिरुभाव तिथि है, इसलिए वे हम सबको ऊपर में आशीर्वाद करें, हम सबको ऊपर में गौर गोविंद महाराज कृपा करें। इनका जो भजन आदर्श है, इनका जो हरि कथा में जो इनका जो रुचि है, गुरु वैष्णव सेवा में इनका जो निष्ठा है, ये निष्ठा एक दिन हमारे हृदय में आए और हमारा जीवन जैसे धन्य हो। बोले श्रील गौर गोविंद महाराज की, तदीय तिरुभाव महामहोत्सव की। आज श्रील प्रभुपाद का भी जन्मतिथि, कितना टाइम हो गया, हाँ 5 मिनट का लिसनिंग ग्लोरी जो भक्ति सिद्धांत सरस्वती गोस्वामी प्रभुपाद। ओके, टुडे ऑल्सो हिज हैप्पीनेस डे। कहते श्रील प्रभुपाद है श्रील भक्ति सिद्धांत सरस्वती गोस्वामी प्रभुपाद की। अरे लाउडली बोलो, भक्ति सिद्धांत सरस्वती गोस्वामी प्रभुपाद की। हाँ देखो, आज इनकी जन्मतिथि है। कभी ये अगर ये भक्ति सिद्धांत सरस्वती गोस्वामी प्रभुपाद जगत में नहीं आते, अगर ये जगत में नहीं आते, हम लोग जो थोड़ी बहुत कोशिश कर रहे हैं भजन करने के लिए, हम ये भजन असंभव था। जैसे हम यहाँ बैठ करके गला में कंठी तिलक लगाए और हरिनाम, घर घर में जो ठाकुर जी है, हैं, घर घर में जो ठाकुर जी की पूजा है, ये किसकी वजह से ये संभव हुई है, किसकी कृपा से ये संभव हुई। कदि श्रील भक्ति सिद्धांत श्री सरस्वती गोस्वामी प्रभुपाद की कृपा से ही आज हम यहाँ पर एकत्रित होकर के कोशिश कर रहे हैं। बोला हरे कृष्ण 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 हरे हरे, हरे राम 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 लाउडली। बोला हरे कृष्ण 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 हरे हरे, हरे राम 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 हरे हरे। कहते इनकी कृपा से ही आज हम लोग यहाँ बैठ करके हरि कथा और हरि कीर्तन हम कर रहे हैं, हैं? इसलिए हमारे श्री भक्ति प्रज्ञान केशव गोस्वामी महाराज कहते थे, बोले अभी तक जितने जगत में आचार्य आए हैं, अभी तक जगत में जितने वैष्णव लोग आए हैं,
कहते अगर उनका अवदान उन्होंने जगत को जो चीज दिया अगर उसको एक तरफ में कर दिया जाए और दूसरे तरफ में श्रील प्रभुपाद ने जगत में जो दिया भक्ति सिद्धांत सरस्वती ठाकुर उनने जो जगत में दिया अगर उसको एक दूसरे तरफ में कर दिया जाए ना, एक तराज ले लो, हाँ एक स्केल तराज लो, तराज एक तरफ में अभी तक जितने जगत में वैष्णव आए उन्होंने जो जगत को दिया उसको एक तरफ में करो और श्रील भक्ति सिद्धांत सरस्वती ठाकुर जी का जो अवदान दूसरे तरफ में करो, इनका पल्ला भारी पड़ेगा। हमारे भक्ति प्रज्ञान केशव गोस्वामी महाराज, इनकी पल्ला भारी पड़ेगा। इतने भक्ति सिद्धांत सरस्वती गोस्वामी प्रभुपाद जगत के लिए उन्होंने इतना सब कुछ दिया है, हैं इतना जब कुछ दिया है। इसलिए महाप्रभु का जो भविष्यवाणी था, क्या भविष्यवाणी था, एक दिन ऐसे आएगा संपूर्ण दुनिया में महाप्रभु का वाणी प्रचार और प्रसार होगा, लोग सुखी होकर के जो हरे कृष्ण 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 हरे हरे, हरे राम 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 हरे हरे, एक दिन इस दुनिया सुखी होकर के ये हरि कीर्तन करेंगे, ये महाप्रभु का भविष्यवाणी। यद्यपि भक्त कुछ कुछ भक्तों लोगों ने थोड़ी थोड़ी कुछ किया है, कुछ कुछ भक्तों ने थोड़ी किया, लेकिन अगर कोई देखे पूर्ण रूप में अगर ये महाप्रभु का वाणी को अगर जगत में कोई सक्सेसफुल किया ना, श्रील भक्ति सिद्धांत सरस्वती ठाकुर ने किया है, ये ठाकुर ने किया है। इसलिए कहते एक वृक्ष का महत्व हम कब समझेंगे, कहते उसका फल से। कैसे समझेंगे, फल से। जिस वृक्ष में जितने सुंदर फल हो ना वो वृक्ष का उतना महत्व देंगे। अगर कोई कांटा की पेड़ हो ना घर में, बोले इसको काट दो, क्यों, ये तो फल नहीं देगा। लेकिन कोई चीकू का फल हो, अंगूर का पेड़ हो, एप्पल के पेड़ हो, नहीं तो बनाना का पेड़ हो, बोले बढ़िया भैया पेड़ में पानी दो, भविष्य में ये सुंदर फल देने वाले। इसलिए कहते हैं प्रभुपाद की महिमा, वृक्ष की महिमा कैसे, बोले फल से। कहते श्री भक्ति सिद्धांत सरस्वती गोस्वामी प्रभुपाद रूपी वृक्ष में फल कौन सा फल आया है, कहते साधारण फल नहीं आया। उन्होंने स्वयं तो जगत में 64 उन्होंने गौड़ीय मठ स्थापन किया है, जगत में उन्होंने 64 मठ को स्वयं स्थापन किया, लेकिन उन्होंने फिर शिष्यों को फिर भेज करके सारा दुनिया में, शिष्यों को भेज करके दुनिया में फिर जगत में प्रचार प्रसार किया। कहते ये वृक्ष में कौन सा फल आए, बोले भक्ति दैत श्री माधव गोस्वामी महाराज फल, भक्ति दैत भक्ति सुहृद अकिंचन महाराज रूपी फल है, भक्ति हृदय बन गोस्वामी महाराज रूपी फल, भक्ति रक्षक श्रीधर गोस्वामी रूपी फल, भक्ति श्रीरूप सिद्धांति गोस्वामी महाराज रूपी फल, भक्ति प्रमोद पुरी गोस्वामी महाराज का फल है, भक्ति का प्रमोद, भक्ति माधव, भक्ति दैत, भक्ति सुहृद, भक्ति है भक्ति वैभव, कहते और भक्ति वेदांत श्रील भक्ति प्रज्ञान रूपी फल, भक्ति प्रज्ञान रूपी फल और भक्ति वेदांत श्रील स्वामी महाराज, भक्ति वेदांत स्वामी महाराज, ये ऐसे एक महापुरुष हुए भक्ति वेदांत स्वामी महाराज। प्रभुपाद इनको बताए थे, भक्ति सिद्धांत ठाकुर बोले थे तुम इतने लिखे पड़े हो, महाप्रभु का हैं भविष्यवाणी था जगत में सर्वत्र प्रचार हो, ये काम को तुम करना। सचमुच से इन्होंने प्रभु भक्ति सिद्धांत सरस्वती ठाकुर का आदेश को पालन करते हुए विदेश में आए हैं, वो विदेश में आए और विदेश में आकर के जो महाप्रभु का जो वाणी है, हाँ महाप्रभु का जो वाणी संपूर्ण पृथ्वी में उन्होंने फैला दिया। ऐसे एक एक वृक्ष में इतने सुंदर सुंदर फल हुआ है, हाँ इतने सुंदर सुंदर फल हुआ है। इसलिए कोई कोई कह रहे थे अगर ये भक्ति सिद्धांत सरस्वती ठाकुर नहीं आते ना, ये पृथ्वी नहीं रहता, ये पृथ्वी अभी तक नहीं रहता, पृथ्वी ध्वंस हो जाता। बोले भगवान ये पृथ्वी को अभी क्यों टिका कर रखे हैं, ये अभी पृथ्वी क्यों टिका हुआ है, कारण है अभी कुछ कुछ भक्त लोग भक्ति कर रहे हैं। जैसे आप लोग जैसे कुछ भक्त लोग तिलक कंठी मालाधारी कुछ भक्त लोग अभी भक्ति कर रहे हो, इसलिए भगवान ये पृथ्वी को अभी टिका करके रखे हैं। भगवान जब देखेंगे कोई भक्ति करने वाले नहीं है ना, भगवान दुनिया को सृष्टि क्यों किया, सृष्टि का मूल कारण है क्या, कारण है
लोग भक्ति करे भजन करे कुत्ते गधे सुअर जैसे खा पी कर मर जाए इसी के लिए भगवान दुनिया नहीं बनाया है। ये जानवर जैसे खा पी कर मर जाए भगवान इसलिए चीज को नहीं बनाया, इसलिए पृथ्वी को बनाया भगवान की भक्ति भजन करने के लिए बनाया। लेकिन जब भगवान देखेंगे कोई भक्ति नहीं कर रहे ना, आपको पता होगा हर देश में एटम बम बना कर रखे, हर देश में एटम बम बना कर रखे हैं। कहते हैं पाकिस्तान के साथ में इंडिया की नहीं बनता, चाइना के साथ में रशिया की नहीं बनती, रशिया के साथ में अमेरिका नहीं बनती, सबके सब एटम बम बना कर रखे सबके सब। अगर इस बार विश्व युद्ध छिड़ गया ना, अगर युद्ध छिड़ गया कहते विश्व सारी खत्म हो जाएगी ऐसे। कहते अगर 25% अगर जो बम बनाया एटम बम अगर फेंकेंगे पृथ्वी खत्म, वो एक दिन गिरेगा, जो बना कर रखे ना एक दिन गिरेगा ही है। लेकिन अभी वो गिर क्यों नहीं रहा है, ये गिर क्यों नहीं रहा है, कारण है कृष्ण गीता में बोले कौनते हो प्रतिजानी नमे भक्ता प्रणशति, हे अर्जुन तुम प्रतिज्ञा करो मेरे भक्तों का विनाश नहीं। अगर वो एटम बम गिरेगा ना, आप लोग जो भजन कर रहे हो कंठी माला तिलक लेकर भजन कर रहे हो, फिर क्या होगा, सब मरेंगे तो आप लोग भी मर जाएंगे। इसलिए ठाकुर जी भगवान कहते फिर मेरी जो वाणी है ना वो वाणी नष्ट हो बेकार हो जाएगा, मेरी वाणी नष्ट हो जाएगा, इसलिए अभी ये युद्ध बुद्ध नहीं लग रहा है, इसलिए हलांड इसलिए बचा हुआ है आप लोगों के लिए, हलांड बची हुई है हैं, ये हलांड इसलिए बचे हुए आप लोग जो भजन कर रहे हैं ना, आपकी भजन का प्रताप से ये हलांड बचा हुआ है हैं। इसलिए कोई कोई कहते थे अगर ये प्रभुपाद ये जगत में नहीं आते ये विश्व ब्रह्मांड ध्वंस हो जाता हैं, विश्व ब्रह्मांड ध्वंस हो जाता। अभी प्रश्न यहाँ प्रश्न होता है भैया ये प्रभुपाद हैं उन्होंने इतने दयालु कैसे बन गए। देखो पहले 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 जो साधु लोग आए हैं किसने तो कोई एक चेला बना दिया और किसने किसने बोल दिया था हम शिष्य बनाएंगे नहीं हैं। श्री लोकनाथ दास गोस्वामी बोले भैया जीवन में कभी शिष्य नहीं बनाएंगे, जैसे श्री जीव गोस्वामी श्री सनातन गोस्वामी लोग हुए हैं कोई किसने किसने तो कोई शिष्य ही नहीं बनाया, वो निर्जन में भजन करके अकेला भजन करके वो सबके सब चले गए, कोई शिष्य नहीं बनाया, कोई बनाया तो एक आध कोई शिष्य बना दिया। अगर कोई इसने शिष्य बनाया जैसे श्री लोकनाथ दास गोस्वामी शिष्य बनाया, एक नरोत्तम दास ठाकुर को उन्होंने शिष्य बनाया, गौर किशोर दास बाबा जी महाराज श्रीला प्रभुपाद को शिष्य बनाए, लेकिन बहुत परीक्षा करके। नरोत्तम दास ठाकुर तो गुरुदेव का पायखाना जहाँ पायखाना करते थे उस स्थान को साफ करते थे। श्री भक्ति सिद्धांत सरस्वती ठाकुर इन्होंने तो गौर किशोर दास बाबा जी महाराज पर 18 बार उन्होंने उनको प्रत्याख्यान कर दिया, नहीं हम शिष्य नहीं बनाएंगे, हम शिष्य नहीं बनाएंगे हैं। जब भक्ति विनोद ठाकुर बोले पहले महाप्रभु को पूछ करके मैं बनाऊंगा, महाप्रभु को पूछ करके बनाऊंगा, बोले कल आ जाना। जब आए बोले महाप्रभु को पूछना मैंने भूल गया, महाप्रभु को पूछना मैंने भूल गया। इसलिए उन्होंने 18 बार उसके बाद में बड़े कठिन से उन्होंने प्रभुपाद को उन्होंने शिष्य बनाया, बड़ा कठिन से। अगर हमें ऐसे कोई परीक्षा करना बोले जरूरत नहीं भजन जरूरत नहीं, हाँ भजन करने के लिए माँस मछली छोड़ो फिर प्याज लहसुन चाय छोड़ो, इसलिए हम भक्ति भक्ति नहीं कर सकते हैं। हम अगर हम कोई परीक्षा करें ना फिर तो हम भक्ति भक्ति नहीं करेंगे। लेकिन अयोग्य व्यक्ति को अनधिकारी व्यक्ति हाँ जिसका कोई क्वालिफिकेशन नहीं ऐसे व्यक्ति को अगर किसी ने शिष्य रूप में ग्रहण किया और उनको धीरे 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 अगर किसी ने भजन में लगाया ना, कहते श्रील भक्ति सिद्धांत सरस्वती ठाकुर ने लगाया हाँ, इन्होंने यही महापुरुष ने अयोग्य व्यक्ति को जो योग्यता प्रदान जो की उन्होंने केवल श्री भक्ति सिद्धांत सरस्वती ठाकुर ने किया, इसलिए सबको उन्होंने स्वीकार किया। सबके स्वीकार करते हुए भैया धीरे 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 भजन में तो लगेंगे, धीरे धीरे तो भजन में लगेंगे, इसलिए उन्होंने अनधिकार को भी उन्होंने अधिकार अगर कोई दिया है, कहते यही महापुरुष ने हम जैसे अनधिकारी हैं, हम जैसे अनधिकारी व्यक्तियों को उन्होंने हैं अधिकार उन्होंने प्रदान करते हुए हरि नाम दे करके धीरे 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 प्रचार किया। अगर ये महापुरुष नहीं आते तो हम यहाँ पर बैठते नहीं, कंठी तिलक माला ठाकुर को कथा ही नहीं करते। केवल इनकी वजह से अभी थोड़ी बहुत जगत में
हरि भक्ति दिख रहा है महापुरुष की वजह से। इसलिए ये महापुरुष ने हैं, इसलिए महापुरुष जब प्रभुपाद जब प्रचार कर रहे थे, कहते ये इतने दयालु कैसे हो गए, दयालु कैसे हो गए, बोले कारण है, कहते ये राधा रानी की नयन मणि मंजरी। कौन है? राधा रानी की नयन मतलब आंखें हैं, और मणि मतलब आंखों में जो पुतला है ना, ये राधा रानी की आंखें की ये पुतला है। जब ये गोलोक वृंदावन में राधा रानी के निकुंज महल में जब राधा जी की ये सेवा कर रहे थे, उसी समय राधा रानी बोले, बोले हे नयन मणि मंजरी, हैं नयन मणि मंजरी, देखो जगत में लोग कैसे भक्ति से विमुख हो करके, हाँ भक्ति से विमुख होकर कितना दुख कष्ट पा रहे, जाओ तुम ये जगत में जाओ, अकेले मत जाओ, तुम अपना परिकरों को लेकर जाओ। इसलिए प्रभुपाद के जितने परिकर, स्वामी महाराज भक्तिवेदांत सिद्धांत सरस्वती ठाकुर के जितने शिष्य है, कहते ये सबके सब प्रभुपाद का निज जन परिकर है, वो एकदम परिकरों को साथ में इसी जगत में उतरे। इसलिए हम लोग कहते हैं ना, मुनिंद्र बिंद बंदिते त्रिलोक शोक हारिणी प्रसन्न वक्र निकुंज भूविलासिनी ब्रजेन्द्र भानु नंदिनी ब्रजेन्द्र सोनु संगते कदा करिष्यसि मम कृपा कटाक्ष भाजन। इसलिए कदि ये प्रभु भक्ति सिद्धांत सर्व ठाकुर कौन है, राधा जी की जो कृपा कटाक्ष है, राधा रानी का जो कृपा है, कहते राधा रानी की कृपा कैसे करते हैं, कहते ना शुभ दृष्टि कर प्रभु जगत रे प्रति, राधा रानी जो शुभ दृष्टि करती है, वो राधा जी की जो दृष्टि ही, कहते ये प्रभुपाद श्री भक्ति सिद्धांत सरस्वती ठाकुर रूप में आए। और राधा रानी कौन है, कहते करुणा मई करुणा भरिते, राधा रानी करुणा की है, करुणा के मूर्ति स्वरूप श्री राधा रानी, एक तरह से वो जगत माँ है, राधा रानी एक तरह से जगत का माँ, जैसे माँ बच्चों का कष्ट नहीं देख सकती हैं, हमारी कष्ट को देख करके राधा जी की जो कृपा कटाक्ष है, वही श्रीला भक्ति सिद्धांत सरस्वती गोस्वामी रूप में आए, तब भी इनके हृदय में इतने दया है, इतने दया वो अनधिकारी व्यक्तियों को भी उन्होंने अधिकार दे करके भक्ति में, उन्होंने जीव को उन्होंने भगवान की भक्ति में लगाए। इसलिए इनकी बहुत बहुत कथा, जो क्लास होगा ना फिर हम प्रभुपाद की, हम जो दूसरा क्लास होगा उसमें इनका जीवन चरित्र को सुनेंगे, ठीक है, अभी रात हो गया बहुत, इसलिए ठीक है। इसलिए इसलिए भक्ति सिद्धांत सरस्वती ठाकुर हैं, हम लोग उनका क्या लगते हैं बताओ, आप लोग क्या लगते हो, अब देखना बेटा का प्रति पिता की जितना स्नेह होता है बेटा का प्रति, लेकिन बेटा का जो बेटा होता ना ज्यादा स्नेह उनको प्रति, जो नाती पोती दादी दिन भर नाती पोतियों को लेकर हैं मस्त रहते हैं, इसलिए हम प्रभुपाद की जो बेटा का बेटे का बेटा नाती परपोती हम लगते हैं, तो उनका पोता लगूंगा, उनका बेटा का बेटा हूँ, लेकिन लेकिन जो आप लोग हैं ना उनका बेटे को बेटा का आप बेटा बेटी लगोगे, कहते पिताजी की बेटे में जितना आसक्ति उनका बच्चे और उनका बच्चे के प्रति और ज्यादा आसक्ति होता है, इसलिए हम लोग आप लोग सब पर पोते लगोगे, पोती पोती समझते हो, बेटा का बेटे का बेटी लगोगे, इसलिए उनकी सबको ऊपर में विशेष कृपा है। हाँ, और एक बात विश्वनाथ चक्र ठाकुर कहते हैं, हम लोग जो इनकी गण में आए हैं, जैसे तुम्हारी परिवार में अगर कोई प्राइम मिनिस्टर हो, कोई प्राइम मिनिस्टर हो, अगर तुम चाह करके बोल दोगे ना, जानते हो ये क्या लगता है, वो हमारे अमुक के अमुक लगता है, वो जो प्राइम मिनिस्टर, देखना बड़ा बड़ा काम तुम्हारे अपने आप हो जाएगा, बड़े बड़े काम अपने आप हो जाता है। उसी तरह से विश्वनाथ चक्र ठाकुर कहते हैं, अगर हमारे अंदर में इतना अभिमान हो जाए, जानते हो हम कौन हैं, हमारे पिता श्रील भक्ति वेदांत नारायण गोस्वामी महाराज, और उनको पिता भक्ति प्रज्ञान केशव गोस्वामी महाराज, और उनको पिता भक्ति सिद्धांत सरस्वती ठाकुर, वो कह रहे हैं अगर किसी इतना अगर अभिमान आ जाए ना विश्वनाथ, इससे ही तुम्हारा कल्याण हो जाएगा,
इसी से ही तुम्हारी उद्धार हो जाएगी। क्यों? ये विश्वनाथ चक्र ठाकुर ये एक बहुत बड़ा अभिमान है, हम इनके बेटे के हम बेटे हैं, उनके बेटे के हम बेटा। अगर इतना अभिमान हमारे अंदर में आ जाए, हम इनकी हैं, इनकी परिवार में ही, इसी से ही हमारी कल्याण हो जाएगी। इसलिए ऐसे जो एक महापुरुष श्री भक्ति सिद्धांत सरस्वती ठाकुर है, उनके बेटे को बेटे हमें, हम लोग बड़े सौभाग्य, इसलिए रोज जय देते हैं। क्या नितलीला प्रविष्टम विष्णु पाद अष्टोत्तर सत श्री श्री श्रीमद भक्ति श्री सिद्धांत गोस्वामी महाराज की जय। नितलीला प्रविष्ट शिल भक्ति वेदांत शिल नारायण गोस्वामी महाराज की जय। नितलीला प्रविष्ट शिल भक्ति प्रज्ञान केशव गोस्वामी महाराज की जय। नितलीला प्रविष्ट शिल भक्ति सिद्धांत सरस्वती ठाकुर की जय। जो जय देते हैं ना, बस इससे ही हमारे कल्याण हो जाएगी, इससे ही हमारी मंगल हो जाएगी। इसलिए हम लोग बड़े सौभाग्यवान, जब दूसरे दिन क्लास होगा ना, फिर इनके चरित्र को हम बहुत अच्छे तरह से सुनाएंगे। उन्होंने जीवन में क्या क्या किया है, जगत में उन्होंने जगत को उन्होंने क्या किया है, इनकी कितना बड़ा देन है। ठीक है, बोले नित्यलीला प्रविष्टम विष्णु पाद अष्टोत्तर सत श्री श्री श्रीमद भक्ति श्रील श्रील गौर गोविंद महाराज की जय। नित्यलीला प्रविष्णम विष्णु पाद अष्टोत्तर सत श्री श्री श्रीमद भक्ति सिद्धांत श्रील सरस्वती ठाकुर की। सपरिकर गौर हरि की, सपरिकर प्रभुपाद की। निताई गौर प्रेमानंदे हरि हरि बोल। हरे कृष्ण, अभी कीर्तन करेंगे, आज कीर्तन करें, आज कीर्तन करेंगे, करेंगे करेंगे नहीं तो, खड़े होकर करना कि नहीं करना, नहीं करेंगे ना। हाँ हाँ ठीक ठीक है। बोले हरे कृष्ण हरे कृष्ण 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 हरे हरे, हरे राम हरे राम, राम राम हरे हरे, हरे कृष्ण हरे कृष्ण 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 हरे हरे, हरे राम हरे राम, राम राम हरे हरे। हरे कृष्ण हरे कृष्ण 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 हरे हरे, हरे राम हरे राम, राम राम हरे हरे। हरे कृष्ण हरे Hari Hari.
Thank you.